ये जो एक्चुएटर है, ठीक है। अब ये एक्चुएटर किस, इन सब सारे छोटे छोटे मोटरों के लिए लगे हैं ना एक्चुएटर? हाँ, ये मोटरों के लिए है। हाँ। इसमें कौन सा नोजल चलाने है उसके लिए। ये वॉल्व हो गया इसका, ठीक है। ये वॉल्व हो गया। अब वॉल्व पे कनेक्ट है हॉस पाइप, सभी से वॉल्व कनेक्ट है हॉस पाइप से। ठीक है। किसी भी प्रॉब्लम अगर आता है तो एक हॉस पाइप खोल के इसको प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सकता है। कौन सा हॉस पाइप खोलिएगा, मतलब जिस एक्चुएटर में प्रॉब्लम आया हुआ है? हाँ, जिस एक्चुएटर में प्रॉब्लम है तो उसी को हम खोलेंगे। कैसे पता चलेगा कि एक्चुएटर में प्रॉब्लम है? एक्चुएटर में प्रॉब्लम होगा तो इस काम ही नहीं करेगा, मतलब खुलना बंद कर देगा ये। जैसे कि हाई प्रेशर चल रहा है ये, हाँ। मतलब इसका मशीन का। हाँ। तो ये खुलेगा तब ये हाई प्रेशर सप्लाई पानी देगा। ये बंद ओके। रहेगा तो जाएगा नहीं। अच्छा, ये बंद होगा तो जाएगा नहीं। अब इसमें क्या क्या मतलब इसमें जो प्रॉब्लम आता है, कैसे समझ में आएगा कि इसमें प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये वगैरह आता है, कई बार होता है इसको ये वॉल्व खुलना जाम हो गया, सील कट गया, उसकी वजह से लीकेज करना स्टार्ट हो। यहाँ से लीकेज करना चालू कर देगा। हाँ, लीकेज करना चालू करता है। ठीक है। वॉल्व करता है, ठीक है। खोल के ओरिंग डाल देना है। फिर ठीक है। उसको खोलने के लिए दोनों पाइप हटाएंगे, फिर यहाँ से ये खोलेंगे, उसके अंदर ओरिंग डाल देना है सीधा। यहाँ से ये दोनों खोलेंगे पहले। हाँ। पाइप हटाएंगे। हाँ। पाइप हटाने के बाद ये खोलेंगे। हाँ, उसके बाद ओरिंग अंदर है इसमें ओरिंग है, हाँ, ठीक ना? ओरिंग है। ओरिंग है। इन सब पूरे कंपोनेंट को तो नहीं खोलना है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। ओके। अब ये जो अगर ये खराब हो गया तो? ये खराब हो गया तो इसके लिए यहाँ पर 4 बोल्ट लगा हुआ है, सीधे 4 बोल्ट खोलेंगे नीचे आ जाएगा। ओके। और फिर इसको ले जा करके सेम एज इट इज ये कंपोनेंट हम उसके बाद खोल के चेक कर लेना। यहाँ ये जो 4 बोल्ट लगे हुए हैं, ये वाला, ये 4 बोल्ट, हाँ, यहाँ एक चाबी भी लगी है। हाँ, एक चाबी भी है। हाँ, तो इसको खोलेंगे, खोल करके नीचे करेंगे। ये एक्चुएटर का चाबी है। हाँ, हाँ, ठीक इसमें ना? भी 4 एलन की बोल्ट है, इसको भी खोलेंगे, बाहर आ जाएगा पूरा सिस्टम इसका। ओके। 4 एलन की बोल्ट है। ओके, तो एलएन की, तो ये पूरा ऐसे बाहर आ जाएगा ना? हाँ, ये पूरा तो इसका मेंटेनेंस भी हो सकता है क्या? हाँ, इसमें बिल्कुल। क्या मेंटेनेंस, इसका कैसे होगा? इसका कई बार होता है जाम हो गया तो उसको खोल के सफाई करके ग्रीसिंग कर दिए, फिर से टाइट कर दिए इसको। अच्छा, सफाई करके Greasing ग्रीसिंग करके इसको हाँ, सफ वैसे इसका प्रॉब्लम जल्दी आता नहीं है। जल्दी नहीं आता बिल्कुल है। नहीं, साल 2-3 साल तक कोई कुछ होने वाला नहीं है। ओके, ठीक है भाई। ये एक्चुएटर का सर्विसेज हो गया ना, हाँ, एयर एक्चुएटर एंड सोलेनाइजर वाल्व का, ठीक ना?